हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, साथ वाले बेल आइकन को प्रेस कर दें अलावा आने वाली न्यू वीडियो। मेरा फ्रेंड आज हमारे पास है चाइना का मोबाइल। देखिए ऑन हो रहा है। इसमें साउंड का मसला है फ्रेंड। तो किस तरह सॉल्व करेंगे मैं आज आपको बताऊँगा। ये फ्रेंड इसका चार्जिंग है, सॉरी, साउंड ऐसी है। ये जंपर है, इसके सबसे पहले आपने रिंगर को चेक कर लेना। अगर रिंगर ओके है तो यहाँ से वी बेल्ट चेक कर लेनी। अगर वो भी ओके है तो इसको चेंज करें। अगर फिर भी फॉल्ट नहीं जा रहा तो फ्रेंड उसके बाद सीपीयू से चेक करें कि लिंक ब्रेक तो नहीं है। अगर फिर भी नहीं जा रहा तो मैं आपको सोल्यूशन दूँगा। तो सबसे पहले मैंने सिक्योरिटी किया है, नहीं चल रहा। अभी मैं इसको उतार रहा हूँ। देखिए जी, मैंने इसे उतार दिया। ये इसी तरह का एक और बोर्ड है मेरे पास फ्रेंड। इसमें आपको बता दूँ, इसमें फ्रेंड हमने साउंड ऐसी को उतार देना है, जंपर लगाने हैं सिर्फ फ्रेंड। ये सीपीयू है, ये इसकी डायरेक्शन है, ये देखें। ये वाली इसकी डायरेक्शन जो है अपने, इसको आपने गौर करना है। इस कोने में आ जाना है, इस कोने में। यहाँ से ये दो पॉइंट है, एक ये वाला फ्रेंड, एक ये वाला पॉइंट और ये दूसरा ये वाला पॉइंट। ये इस दोनों को हमने जो है वो जंपर लगा देना है। बहुत ही आसान है फ्रेंड। ये देखो, अभी ये वाला बोर्ड है, ये मैंने ऐसे उतारा था। इस बोर्ड से मैंने ऐसे को उतार दिया था। अभी ये देखिए, यहाँ से ये दो पॉइंट्स आ रहे हैं। ये देखिए, ये वाला, ये इस पॉइंट को जो है हमने, इन दो पॉइंट पे हमने रिंग लगाना है। फ्रेंड अगर ऐसी साउंड ऐसी नहीं काम कर रहा तो ये जो प्रोसेसर है, ये वाला, इसके ये दो जो पॉइंट्स होते हैं, ये वाले, ये दो साउंड के हैं, ये ज़रूर आपको साउंड देंगे। ऐसे ही होता है, वो थोड़ा सा इसको एम्पलीफायर करके दे देता है, बस ये ऐसी है। अभी फ्रेंड मैंने ये यहाँ से उतार देंगे इसके। फिंगर
चेक करा देता हूँ। ये फिंगर होती है, ये मैं जंपर लगा देता हूँ, थोड़े से लंबे जंपर हैं। एंड 6261 DAGC में भी लगा हुआ है। ये देखें, किसी से भी, ये देखें, ये है इसका ऐसी, यहाँ से आपने 2 जंपर निकालने हैं, यहाँ से ये 2 वाले नज़र जो आ रहे हैं, ये वाले जो इस पहले पॉइंट को छोड़ के ये 2 आगे वाले 2 नज़र आए हैं, ये हम स्पीकर के रिंगर। देखें फ्रेंड, 2 जंपर मैंने लगा दिए। ये देखें ऐसी को मैंने रिमूव कर दिया। दिखावा दे रहा हूँ इसको। काम कर रहा हूँ इसको। ये देखिए फ्रेंड, ये काम कर रहा है। ये देखिए फ्रेंड, ये बगैर, यहाँ से देखें, ये बगैर रिंगर के ऐसे के रिंगर काम कर रहा है। कोई ऐसे मैंने नहीं लगा वो नहीं, जिस पे ऐसे लगा हुआ था। सिर्फ जो 2 जंपर लगे हैं मैंने। क्यू मोबाइल E1040 है ये। इसी तरह चाइना का कोई भी मोबाइल ले लें, जंपर मैं आपको बता देता हूँ, एक बार फिर आपने नोट कर लेना है। ये देखिए, ये ऐसे है, इसको रिमूव करने में बेशक ये इसकी डायरेक्शन है फ्रेंड। ये 2 पार्ट्स हैं, ये वाला 2 पॉइंट, ये वाला और ये वाला। पहले को छोड़ देना है आपने, ये वाला पॉइंट और ये वाला, ये 2 पॉइंट्स हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, हमारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।